हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको भटूरे बनाना सिखाऊंगी। भटूरे के लिए आधा चम्मच खाने का सोडा, एक बड़ा चम्मच ऑयल, 2 चम्मच दही, गुनगुना पानी और नमक। सबसे पहले हम मैदे में एक बड़ा चम्मच ऑयल डालेंगे और ऑयल डालने के बाद हम मैदा में ऑयल को अच्छे से मिलाएंगे। ऑयल को मिलाने के बाद हम इसमें नमक डालेंगे और आधा चम्मच खाने का सोडा डालेंगे और हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। ये सब सूखी चीज़ों को हमने अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें हम दही डालेंगे। यहाँ मैं 2 चम्मच दही ले रही हूँ। मेरा दही थोड़ा सा खट्टा लिया है मैंने। और अब हम गुनगुने पानी से भटूरे का आटा लगाना स्टार्ट करेंगे और आटे को गूंदेंगे। पानी हमारा गुनगुना होना चाहिए। सभी सूखी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद हम गुनगुने पानी से भटूरे का आटा गूंदना शुरू करेंगे। पानी हमें थोड़ा थोड़ा करके डालना है और भटूरे के लिए जो आटा गूंदना है वो थोड़ा सॉफ्ट लगेगा, तभी हमारे भटूरे अच्छे बनेंगे। ये हमारा आटा लग गया है। अब हम इस आटे को लगाने के बाद 2 घंटे के लिए ढककर रख देंगे। और 2 घंटे के बाद हमारा आटा भटूरे बनाने के लिए रेडी हो जाएगा। ये आटा लग गया है। भटूरे के आटे को 2 घंटे रखने के बाद हमारा आटा भटूरे बनाने के लिए रेडी है। अब हम भटूरे की छोटी छोटी लोइयां बनाएंगे और आप जिस साइज़ की चाहें उस साइज़ की बना सकते हैं। बस हमें हमारे भटूरों को ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। यहाँ मैंने एक लोई पहले बना ली है। अब हम दूसरी लोई बना लेते हैं और बेलने के लिए हम पॉलीथिन का भी यूज़ करेंगे। ये हमारी दूसरी लोई भी रेडी हो गई है। अब हम भटूरे बेलना स्टार्ट करते हैं। ऑयल मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था, क्योंकि हमें भटूरे हाई फ्लेम पे तलने होते हैं। भटूरों पे पॉलीथिन लगाने से या सूखा आटा लगाने से भटूरे हमारे इजीली बिलते हैं। हमारा भटूरा बिल के तैयार है। अब हम इसे फ्राई करते हैं। यहाँ मैंने ऑयल पहले गरम करने के लिए रख दिया था और भटूरों के लिए जो ऑयल है वो तेज गरम होना चाहिए। और हम इस भटूरे को दबा दबा कर सेकेंगे। देखिए इस तरीके से।
और हमारा भटूरा एग्जैक्ट मार्केट के भटूरे जैसा बना है। और इस पे देखिए छोटे छोटे बुलबुले भी हैं जो मार्केट के भटूरों में होते हैं। ये हमारा भटूरा रेडी है। देखिए ये एकदम मार्केट जैसा बना है। अभी मैं इसको आपको अंदर से भी खोल के बताऊंगी। अब हम एक भटूरा और सेक लेते हैं। मार्केट जैसे भटूरे बनाने के लिए हमें सबसे पहले जो दही लेना है वो दही खट्टा होना चाहिए। दूसरा, भटूरे के लिए जो आटा गूंदना है उसमें जो हम पानी लेंगे वो गर्म होना चाहिए, आई मीन गुनगुना। थर्ड, और भटूरों को फ्राई करते समय ऑयल हमारा तेज गर्म होना चाहिए। हमारा दूसरा भटूरा भी सिक गया है। देखिए हमारे भटूरे सिक कर रेडी है। और ये एकदम मार्केट के भटूरों जैसे लग रहे हैं। बाहर से देखने में तो ये बाहर मार्केट जैसे लग ही रहे हैं। अब मैं इनको आपको अंदर से खोल कर भी बताऊंगी। ये थोड़ा ठंडे हो जाए। देखिए हमारे भटूरे में जाली नज़र आ रही है। तो हमारा भटूरा बिल्कुल परफेक्ट बना है। हमारा भटूरा अंदर से सॉफ्ट और बाहर से कुरकुरा है।